हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल फ्यूचर फार्मेसी। तो फ्रेंड्स, हम आज एक ऐसे टॉपिक के ऊपर बात करेंगे जो कि बहुत ही सेंसिटिव टॉपिक है। तो फ्रेंड्स, आज हम अस्थमा के ऊपर, कफ के ऊपर, एलर्जी के ऊपर बात करने वाले हैं। क्योंकि फ्रेंड्स, आज हमारे समाज के अंदर अस्थमा के पेशेंट, एलर्जी के पेशेंट और कफ के पेशेंट बहुत ज़्यादा हो गए हैं। तो फ्रेंड्स, आज हम ऐसी ही कुछ टेबलेट आपके लिए लेके आए हैं जो कि आपकी अस्थमा के लिए, एलर्जी के लिए और कफ के लिए यूज़फुल होगी। तो फ्रेंड्स, आज हम इस वीडियो में पूरा विस्तार से बात करेंगे और फुल इनके साइड इफ़ेक्ट के बारे में और इनके यूजेस के बारे में और इनके बेनिफिट के बारे में इस वीडियो में जानेंगे। तो फ्रेंड्स, आपको अस्थमा हो गई है जो कि बहुत ही पुरानी हो चुकी है, कफ हो गई है जो कि क्रोनिक कफ हो चुकी है। तो फ्रेंड्स, उस कंडीशन को ट्रीट करने के लिए हम आपको एक ऐसी टेबलेट बताएंगे जो कि इसका इस्तेमाल करने के बाद आप अपनी क्रोनिक कफ को ट्रीट कर सकते हो। तो फ्रेंड्स, जान लेते हैं अब इस टेबलेट के यूज़ के बारे में। क्या इसके यूजेस हैं? यूज ऑफ एलिस्टमोन टेबलेट। फ्रेंड, इसे हम एलर्जिक राइनाइटिस में यूज कर सकते हैं। फ्रेंड, इसे हम ब्लॉकेज इन एयरवेज में यूज कर सकते हैं। जैसा कि फ्रेंड्स, हमारी जो एयरवेज होती हैं वो ब्लॉक हो जाती हैं, तो फ्रेंड्स उस कंडीशन में हम इसे यूज कर सकते हैं। स्नीजिंग या फ्रेंड्स हमारी धूल डस्ट या किसी इनबॉर्न कंडीशन की वजह से हमें एलर्जी हो जाती है, तो उस कंडीशन को भी हम इसे यूज कर सकते हैं। इचिंग, अगर हमारी खुजली हो जाती है तो उस कंडीशन में हम इसे यूज कर सकते हैं और इसका बेनिफिट ले सकते हैं। वाटर आइज, तो फ्रेंड्स कभी कभी हमारी आंखों से पानी निकलता है और लाल सी आँखें हो जाती हैं हमारी, तो उस कंडीशन में हम एलिस्टमोन टेबलेट का इस्तेमाल करके अपनी आँखों को ट्रीट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये कंपोजिशन में मोंटेल्यूकास्ट और लेवोसिट्राजिन के पाई जाती है जो कि बहुत ही अच्छा कंपोजिशन है। तो फ्रेंड्स, अब इसके हम कुछ साइड इफ़ेक्ट के बारे में बात कर लेते हैं कि एलिस्टमोन टेबलेट के क्या साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये एब्डोमिनल पेन यानी कि हमारे स्टोमक के अंदर पेन कर सकता है। तो फ्रेंड्स, हमें घबराने की ज़रूरत नहीं है, अपने नज़दीकी डॉक्टर से सलाह लेना चाहिए। ड्राउजीनेस हो सकती है फ्रेंड्स, नींद आना, वोमिटिंग, उल्टी होना, फैटीग हो सकती है फ्रेंड्स, ड्राई माउथ हो सकता है, मुंह का सूखना हो सकता है। तो ये बहुत सारी कंडीशन जो कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, ये एलिस्टमोन टेबलेट के यूज करने के बाद आपको देखने को कभी मिल सकती हैं। तो फ्रेंड्स, इस कंडीशन में आपको घबराना नहीं है, अपने फिजिशियन के पास जाएं या अपने नज़दीकी क्लिनिक पर जाकर ज़रूर डॉक्टर से मशवरा लें। तो फ्रेंड्स, अगर आपको फैटिग हो गया है, ये ड्राई माउथ, तो आपका शुगर आया, तो अपनी टेबलेट का सेवन करना रोक दें और डॉक्टर से ज़रूर सलाह मशवरा लें। तो फ्रेंड्स, अब बात करते हैं इसके प्राइस के बारे में और मार्केटेड कंपनी के बारे में जान लेते हैं। तो फ्रेंड, एलिस्टमोन कंपनी की मार्केटेड जो है एल्कम पीवीटी लिमिटेड द्वारा कराई जाती है फ्रेंड्स। और एमआरपी की बात करें तो इस टेबलेट की एमआरपी जो फ्रेंड्स है इसकी 151 रुपीज़ है, जो कि पर स्टेप है। और फ्रेंड, इसकी स्टेप में 15 टेबलेट आती हैं जो कि बहुत अच्छी टेबलेट है। और फ्रेंड, इसका इस्तेमाल करके हम अपनी एलर्जी को, रेनाइटिस एलर्जी को, कफ को और अस्थमा में ये बहुत ही यूज़फुल होने वाली है। तो फ्रेंड, इसका हम इस्तेमाल करेंगे, बीडी भी कर सकते हैं या ओडी भी से इस्तेमाल कर सकते हैं। चलिए फ्रेंड्स, अब अगली टेबलेट के बारे में बात कर लेते हैं। तो फ्रेंड, अब हमारी स्क्रीन पे डॉक्सीफाइलिन है जो कि 400 के बारे में हम आपको बताने वाले हैं। तो फ्रेंड, यूज़ ऑफ डॉक्सीफाइलिन ट्रीटिंग अस्थमा, क्रोनिक कफिंग, क्रोनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिसीज, सीओपीडी शॉर्ट में कह सकते हैं फ्रेंड इसे। तो फ्रेंड्स, ट्रीटिंग अस्थमा, ये हमारी ओल्ड अस्थमा हो जाती है, तो उस कंडीशन में हम इसका इस्तेमाल करने के फ्रेंड अपनी अस्थमा को ट्रीट कर सकते हैं। हमें सांस लेने में दिक्कत होती है या फ्रेंड्स हमारी लंग्स में प्रॉब्लम हो जाती है, तो उस कंडीशन में हम डॉक्सीफाइलिन 400 का इस्तेमाल करके अपनी अस्थमा को ट्रीट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, क्रोनिक कफ या हमारी बहुत पुरानी खांसी हो गई है, तो उस कंडीशन में हम इसका इस्तेमाल करके अपनी खांसी को ठीक कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, सीओपीडी यानी कि अगर हमारी लंग्स की प्रॉब्लम हो गई है, लंग्स की वजह से हमें सांस नहीं आती है, तो फ्रेंड्स उस कंडीशन में हम इसे यूज करके अपनी लंग्स की डिसीज़ को ट्रीट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अब जानते हैं इसके बेनिफिट के बारे में। बेनिफिट ऑफ डॉक्सीफाइलिन रिलीफ टू अस्थमा, यानी कि ये हमारी
अस्थमा में ये बहुत ही यूज़फुल ड्रग है। तो फ्रेंड रिलीफ क्रोनिक कफिंग, यानी हमारी कफ में ये बहुत ही रिलीफ करती है और ओल्ड से ओल्ड, क्रोनिक से क्रोनिक कफ को ये ट्रीट कर देती है। ट्रीट रेस्पिरेटरी डिसीज़, यानी फ्रेंड्स हमारी रेस्पिरेटरी में कोई भी दिक्कत होती है, लंग्स की वजह से हमें एयरवेज में दिक्कत होती है, तो फ्रेंड्स उस कंडीशन को ट्रीट करने के लिए हम डॉक्सीफाइलिन 400 का इस्तेमाल कर सकते हैं, जो कि बहुत ही पॉपुलर मेडिसिन है और इसका इस्तेमाल फिजिशियन अपनी डॉक्टरी में बहुत ज़्यादा करते हैं। तो फ्रेंड इसका इस्तेमाल हम ओडी भी कर सकते हैं या बीडी भी कर सकते हैं, और फ्रेंड्स आप अपने डॉक्टर के अनुसार भी इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स अब इसके बारे में हम एमआरपी की इसकी और इसकी मार्केटिंग के बारे में जान लेते हैं और इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में जान लेते हैं। तो फ्रेंड्स अब इसके हम साइड इफ़ेक्ट के बारे में जानते हैं। साइड इफ़ेक्ट ऑफ डॉक्सीफाइलिन, फ्रेंड्स हेडेक हो सकता है, स्लीपिंग हो सकती है, वोमिटिंग हो सकती है, इर्रेगुलर हार्ट बीट, स्टमक पेन भी इसका एक साइड इफ़ेक्ट देखने को मिल सकता है। तो फ्रेंड्स कभी कभी देखने को मिलता है डॉक्सीफाइलिन 400 इस्तेमाल करने के बाद हमारे सिर में पेन हो सकता है, स्लीपिंग नींद जैसी आती है फ्रेंड्स इसे यूज करने के बाद, वोमिटिंग उल्टी हो जाती है, कॉन्स्टिपेशन हमारे स्टमक के अंदर होने के बाद हमें वोमिटिंग हो जाती है, इर्रेगुलर हार्ट बीट यानी फ्रेंड दिल की धड़कन का बढ़ना कम होना, और उसकी वजह से फ्रेंड्स हमारे हार्ट के अंदर बहुत सारी प्रॉब्लम देखने को मिल सकती है। स्टमक पेन, फ्रेंड्स स्टमक के अंदर हमारे पेन हो जाता है इसे इस्तेमाल करने के बाद। तो फ्रेंड्स अपने डॉक्टर या अपने फिजिशियन को ज़रूर परामर्श करें। तो फ्रेंड्स ये इसके साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं। फ्रेंड अब इसके हम मार्केट कंपनी के बारे में और इसके ब्रांड नेम के बारे में जान लेते हैं। तो फ्रेंड ब्रांड नेम ऑफ डॉक्सीफाइलिन बेस्टोफाइलिन 400 इसका ब्रांड नेम हो सकता है। ऑक्सीलेट ये भी इसका एक ब्रांड नेम हो सकता है फ्रेंड्स। एमडेट प्लस 400 ये भी मार्केट में इस नाम से मिल सकती है फ्रेंड्स। और इसकी प्राइस की बात करें तो फ्रेंड्स अराउंड ये 45-50 के अराउंड में 10 टेबलेट्स किसी भी मेडिकल स्टोर पर ये आसानी से प्राप्त की जा सकती है फ्रेंड्स। और डॉक्सीफाइलिन का इस्तेमाल करके फ्रेंड्स हम अपनी अस्थमा को या दमा को पूरी तरीके से ट्रीट कर सकते हैं, क्योंकि ये बहुत ही यूज़फुल होने वाली हमारे लिए टेबलेट है। तो फ्रेंड्स अगर इसका इस्तेमाल करेंगे तो अपने डॉक्टर के अनुसार ही करेंगे और डॉक्टर के अनुसार ही इसकी डोज चलाएंगे। तो फ्रेंड्स डॉक्टर के अनुसार ही हम इसे इस्तेमाल करेंगे। तो फ्रेंड्स ऐसी ही वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। थैंक यू फ्रेंड्स, मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में।